दोस्तों यहाँ पर एक मजेदार गेम चल रहा होता है। इस गेम में टेबल पर बहुत सारे कप रखा होता है। इन सभी कप को एक एक करके निकालना है और कप के ऊपर कप को सजाना है और कप आपके हाथ से अगर गिर गया तो आप इस गेम को हार जाओगे और यह गेम बंद हो जाएगा। पहले ये छोटे बच्चे इस गेम को खेलता है और एक कप निकाल कर रख देता है। फिर ये लड़की इस गेम को खेलती है और यह उसके ऊपर एक कप रख देती है। धीरे धीरे ऐसे ही लोग आ रहे थे, कप के ऊपर कप को रख कर जा रहे थे और यह गेम और मुश्किल होता जा रहा था। लास्ट में ये लड़की इस गेम को खेलने के लिए आती है और यह कप रखते सारे कप गिर जाते हैं, जिससे कि गेम खत्म हो जाता है।